ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਵ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਇਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਏ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਿਲ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮਾ ਜੀਓ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਖਰੀ ਮਾਣੀ। ਮਿਲ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮਾ ਜੀਓ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਖਰੀ ਮਾਣੀ। ਮਿਲ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮਾ ਜੀਓ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਖਰੇ ਮਾਣੀ। ਮੈਂ ਨੈਣੀ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਵੇ ਜੀਓ, ਮੈਂ ਨੈਣੀ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਵੇ ਜੀਓ, ਪਾਵੇ ਪਾਇਆ।
ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮ ਜੀਓ ਤੁਧ ਬਿਨ ਕਰੀ
बहुत ही ध्यान से सुनिएगा जो दास कहने जा रहे हैं। एक बुजुर्ग आदमी ट्रेन के अंदर चाय बेच रहा है, ध्यान देना। एक बुजुर्ग आदमी ट्रेन के अंदर चाय बेच रहा है, उसके हाथ कांप रहे, शरीर में ताकत नहीं, उदास है। बड़ी मुश्किल से चाय बेचकर ट्रेन के चलने का समय हो गया, उतर गया, पर प्लेटफॉर्म के पास में उसकी झोपड़ी है, उसके अंदर आकर बैठ गया और अपनी बीवी से कहता है कि काश भगवान ने हमें औलाद दी होती, काश भगवान ने हमें औलाद दी होती तो आज इस उम्र में मुझे काम नहीं करना पड़ता। प्यार से बोलिए धन बोलना। इस उम्र में जब शरीर साथ नहीं दे रहा, मेहनत करनी पड़ रही, बेटा होता वो काम करता, हम आराम से बैठते, घरवाली की आंखों में भी आंसू आते हैं, वो भी रो पड़े। थोड़ी देर में दूसरी ट्रेन का टाइम हो गया, ट्रेन आकर रुकी स्टेशन पर, ये फिर से खेत में लेकर गया। सुबह से लेकर शाम हो गई, पर ये एक बात गौर से देख रहा है कि एक बुजुर्ग दंपत्ति पति पत्नी बाहर बेंच पर बैठे हैं सुबह से लेकर शाम तक, इससे रहा नहीं गया। उसने सोचा शायद इनकी ट्रेन का इनको पता नहीं है, मैं जाकर बता देता हूँ, ध्यान देना, इनकी ट्रेन का इनको पता नहीं है, मैं जाकर बता देता हूँ। पास में जाके पूछता है कि बाबा आपकी कौन सी ट्रेन है, मैं चढ़ा देता हूँ। तो बुजुर्ग कहता है कि हम सुबह से ट्रेन से उतरे हुए हैं, हमें ट्रेन नहीं पकड़नी, हमें ट्रेन नहीं पकड़नी, हमारे छोटे बेटे ने हमें ट्रेन में चढ़ा दिया कि इस स्टेशन पर उतर जाना, बड़ा बेटा लेने आ जाएगा। घर से बोलिए धन बोलना। पर हाथ में चिट्ठी दे दी कि अगर ना लेने आए तो किसी को चिट्ठी पढ़ा देना, तो कोई भी आपको बेटे के पास पहुंचा देगा। तो चाय बेचने वाला कहने लगा लाओ चिट्ठी मुझे दो। चिट्ठी पढ़ी तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। घर से बोलिए धन बोलना। चिट्ठी पढ़ी तो जमीन पर बैठ गया, सोच में पड़ गया। चिट्ठी में लिखा था कि जो भी कोई ये चिट्ठी पढ़ रहा है, मेरे पिता माता अनपढ़ हैं, किसी भी जाकर वृद्ध आश्रम में छोड़ आना। घर से बोलिए धन बोलना। दो बेटे हैं उसके, छोटा भी बड़ा भी, पर चिट्ठी में लिखा है कि जिसके हाथ में भी ये चिट्ठी आए, किसी भी वृद्ध आश्रम में जाकर छोड़ आना। अब मेरा आप लोगों से एक सवाल है, मेरा आप लोगों से एक सवाल है, जरा ध्यान से जवाब दीजिए, औलाद होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? चाय वाला कहता है कि भगवान ने हमें औलाद नहीं दी। अब कहता है कि शुक्र है भगवान तूने औलाद नहीं दी, औलाद अगर ऐसी होती है तो इससे अच्छा तो हम बे औलाद ही अच्छे। सवाल है यहां पर, औलाद होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? औलाद हो या ना हो, इससे सुख का और दुख का कोई मतलब ही नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। सुख औलाद ने नहीं देना,
दुख औलाद ने नहीं देना, ये महापुरुषों के वचन दास आपको बता रहे हैं, बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, कि सुख ना तेरे औलाद ने देना है ना दुख तेरे औलाद ने देना है, ना सुख तुझे तेरे धन ने देना है ना दुख तेरे धन ने देना है, ना सुख तेरी बीवी ने घरवाली ने देना है ना दुख तुझे तेरी घरवाली ने देना है तेरे घरवाली ने देना है, दुख और सुख तुझे मिलने हैं तेरे कर्मों से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर तेरे कर्म नेक हैं, औलाद नहीं भी है, तू अकेला भी बैठा है तो भी सुखी है, और अगर तेरे कर्म नेक नहीं है, तू राजगद्दी पर भी बैठा है तो दुखी है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन के सुख और दुख ये बाहर की अवस्था का नाम नहीं, मन की अवस्था का नाम है। सुख दुख इस मन की वृथा, ये मन से भुलेखा निकालना है हमें कि हमें हमारे बच्चे सुख देंगे, हमें हमारे बच्चे दुख दे रहे हैं। कई लोग आते हैं कि बच्चे दुख देते हैं, बच्चे नहीं दुख देते, कर्म दुख देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर बाबा आनंद सिंह जी महाराज के वचन कर्म बनते कैसे हैं, नाम जपने से। अमृत वेले उठ के नाम जपने से कर्म बनते हैं, और सिर्फ कर्म ही नहीं बनते, उससे सुख नहीं लिखे जाते, जो आने वाले दुख होते हैं वो भी कट जाते हैं। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब ये कैसे होता है, आइए दो पंक्तियां पढ़े फिर विचार आगे बढ़ा दें। तिनको पर जानू
ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀਰਤਨ ਮੇਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ, ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਭੀ ਵੀ ਕਿਸੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਂ ਜਾਕਰ ਦੀਵਾਨ ਨਹੀਂ ਲਗਾਤੇ ਥੇ। ਸ਼ਹਿਰ ਸੇ ਬਾਹਰ ਜੰਗਲ ਮੇਂ ਜਹਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਦੂਰ, ਵਹਾਂ ਪਰ ਦੀਵਾਨ ਲਗਾਤੇ। ਕਿਸੀ ਨੇ ਪੂਛਾ ਕਿ ਅਗਰ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਂ ਦੀਵਾਨ ਲਗਾਓਗੇ ਤੋ ਭੀੜ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਕੱਠੀ ਹੋਗੀ, ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਗਾ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ, ਹਮੇ ਭੀੜ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਏ, ਹਮ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾਮ ਕਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੀ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਆਏ, ਜਿਸੇ ਪਿਆਸ ਹੋ, ਔਰ ਇਤਨੀ ਦੂਰ ਚੱਲ ਕਰ ਵਹੀ ਆਏਗਾ, ਜਿਸੇ ਪਿਆਸ ਹੋ, ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਇਹ ਉਨਕੀ ਸੋਚ ਥੀ। ਆਜ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਲਗਾ ਹੁਆ ਭੀੜ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨੇ ਕਾ, ਔਰ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿ ਭੀੜ ਨਾ ਆ ਜਾਏ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੰਗਲ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਸੀ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਹਾਂ ਵੀ ਜਾਤੇ ਥੇ ਇੱਕ ਬੋਰਡ ਬਾਹਰ ਲਗਵਾ ਦੇਤੇ ਥੇ, ਕਿਆ ਲਿਖਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਉਸਮੇਂ, ਆਜ ਵੀ ਨਾਨਕ ਸਰ ਮੇਂ ਉਹ ਬੋਰਡ ਲਗਾ ਹੁਆ ਕਿ ਯੇ ਜਪ ਔਰ ਤਪ ਕਾ ਸਥਾਨ ਹੈ। ਬੋਰਡ ਪੇ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਹੈ ਯੇ ਜਪ ਔਰ ਤਪ ਕਾ ਸਥਾਨ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਅਖਬਾਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਟੀਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਕੇਵਲ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਹੈ ਤੋ ਆਓ, ਖਾਣੇ ਕਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਯਾਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਰਹਿਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਮਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਖਾਣੇ ਕਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਆਇਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਪੇ ਆਏ, ਔਰ ਆਉਣਾ ਹੈ ਤੋ ਕੇਵਲ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਾ ਯੇ ਬੋਰਡ ਲਗਾ ਹੋਤਾ ਥਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਲੋਕ ਆਤੇ ਥੇ, ਕਿ ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕੀਰਤਨ ਕਾ ਭੋਗ ਪੜਾ, ਸਭ ਚਲੇ ਗਏ, ਪਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਸੇਵਾਦਾਰੋ ਨੇ ਉਸੇ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹਾ, ਪਰ ਉਹ ਢੀਠ ਉੱਠੇ ਹੀ ਨਾ, ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਮੁਝੇ ਯਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਧਿਆਨ ਸੇ ਦੇਖਾ ਤੋ ਵੋ ਅੰਧਾ ਥਾ, ਆਂਖੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸਕੀ। ਤੋ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਵੀ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਜਾਣੇ ਕੋ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਅੰਧਾ ਹੈ, ਕਹਿਤਾ ਯਹੀ ਰਹੂੰਗਾ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਬੁਲਾ ਲਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਈ ਯਹਾਂ ਪਰ ਰਹਿ ਕਰ ਕਿਆ ਕਰੇਗਾ, ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਰਹਿਣੇ ਕਾ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਅੰਧਾ ਆਦਮੀ ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਕਰ ਲੂੰਗਾ, ਦੋ ਰੋਟੀ ਦੇ ਦੇਣਾ ਮੁਝੇ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਈ, ਦੋ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਿਆ ਕਰੂੰਗਾ, ਔਰ ਕਿਆ ਕਰੂੰਗਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਜਾਊਂਗਾ ਨਹੀਂ। ਧਿਆਨ ਸੇ ਸਰਵਨ ਕੀਜੀਏ, ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਕਿਹਾ, ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ ਦੋ ਰੋਟੀਓ ਕੇ ਲਈ ਯਹਾਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ, ਦੋ ਰੋਟੀਓ ਕੇ ਲਈ, ਮੈਂ ਜੋ ਤੁਝੇ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਵੋ ਕਰ, ਤੂੰ ਦੋ ਰੋਟੀਓ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਰੋਟੀਆਂ ਬਾਂਟਨੇ ਵਾਲਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕਹਿਣੇ ਲਗਾ ਮੈਂ ਅੰਧਾ, ਮੁਝੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਤਾ ਨਹੀਂ। ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੈਸੇ ਹਮ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਵੋ ਕਰ, ਲੋਕ ਤੇਰੇ ਚਰਨ ਧੋ ਧੋ ਕਰ ਪੀਏਗੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕਿਆ ਕਰ, ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਉਸੇ 40 ਦਿਨ ਕਾ ਨੇਮ ਦੀਆ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਕਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ 40 ਮਾਲਾ ਰੋਜ਼ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਕੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ, ਔਰ ਇਸੇ ਬੰਦ ਮਤ ਕਰਨਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਖਾਲੀ 40 ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਇਤਨਾ ਨੇਮ ਬਣਾਉਣੇ ਕੇ ਲੀ ਹੈ 40 ਦਿਨ, 40 ਦਿਨ ਮੇਂ ਨੇਮ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਛੋੜ ਮਤ ਦੇਣਾ, ਕਰਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਬਾਣੀ ਮੇਂ ਇਤਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਤੂੰ ਦੇਖਣਾ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ,
उसने वचन माने, अमृत वेले स्नान करके 40 माला मूल मंत्र की करनी शुरू की। जो मुख से कहता है पूरा हो जाता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब लोगों की लाइन लगनी शुरू हो गई। लोग तो दुनिया तो दुख से भरी पड़ी है, किसी के मुख से कुछ निकले बात पूरी हो जाए दुनिया पीछे पड़ जाती है। दुनिया पीछे लग गई, पूजा होनी शुरू हो गई, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर जैसे ही पूजा होनी शुरू हो गई, ये बात अलग है, ये साखी घटना ही अलग है, पर यहाँ पर मैं बात यहाँ पर ही खत्म कर दूं कि नाम में कितनी शक्ति है। अंधा आदमी जो भीख मांग रहा है दो रोटियों की, आज दुनिया उसकी पूजा कर रही है। क्यों? कर्म बदल गए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और कर्म कैसे बदले? नाम से। इस नाम को पकड़ो, कर्म बदलने हैं तो नाम ही। ये बात मन में बिठा लो कि सुख दुख अपने कर्मों से हैं। किसी पर उंगली मत करो कि इसने मुझे दुख दिया, इसने मुझे दुख दिया, इसने मुझे दुख दिया। किसी ने दुख नहीं दिया, ये बहाने होते हैं। दुख तुझे तेरे कर्म देते हैं, सुख तुझे तेरे कर्म देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाहो बाहो करे से जन सोने, सोहने, सुंदर, प्यारे। हमारी नजर में सुंदर वो है जिसका शरीर सुंदर, जिसके नयन नक्श सुंदर है, हम उसे सुंदर कहते हैं। पाछा कहते हैं मेरी नजर में इसका कोई महत्व ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पाछा कहते हैं चाहे कोई गोरा है, चाहे काला, मोटा है पतला, चाहे कोई गरीब है अमीर है, पर अगर वो वाहे गुरु करता है तो मुझे सोना लगता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वाहो वाहो करे सही जन सोने। सुंदरता का शरीर से कोई लेना देना नहीं, ये मैं नहीं कह रहा, बानी कह रही कि वाहो वाहो करे सही जन सोने। और यहीं पर बस नहीं, जो उसे सोना लग गया तिनको परजा पूजन आई। जो गुरु को भाग्या, वाहे गुरु जिसका किया हुआ गुरु को भाग्या, सारी खलकत सारी प्रजा उसकी पूजा करने आ जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाहो बाहो करे से जन सोने, लोग पूजने लगे। क्यों? क्या किया उसने? वाह
सुनाने जा रहा है ये बाबा नंद सिंह जी महाराज के गुरु बाबा माँ हरनाम सिंह जी ने अपने मुखार बिंद से सुनाई हर से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। एक राजमहल है उसके बाहर एक औरत रोज झाड़ू मारती है राजमहल के बाहर, कई सालों से झाड़ू मारती है। राजमहल में जो रानियां रहती हैं उनको पर्दे से बाहर आने का हुक्म नहीं, पर्दे में रहती है। पर इस नौकरानी से बात करने के लिए रानी लगभग रोज बाहर आती है, कुछ बात करती, कभी कभी इनाम भी देती है रानी।
इनाम भी देती है कभी कभी, प्यार करती है नौकरानी से, रोज झाड़ू मारती है बाहर। एक दिन नौकरानी की तबीयत खराब हो गई, वो नहीं आ सकी। उसने अपने जवान बेटे को भेज दिया, प्यार से बोलिए धन गुरला कि अब तू जाके झाड़ू मार। वो झाड़ू मारने गया, झाड़ू मार रहा है, रानी को पता नहीं कि आज नौकरानी नहीं उसका बेटा है, पर्दे से बाहर आ गया। उस नौकरानी के बेटे ने रानी को देखा, इतनी खूबसूरत रानी, उसके मन में पाप आ गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वासना से भर गया मन, रानी को देखता रह गया। रानी फटाफट अंदर चली गई। अब ये घर में आ गया, उदास बैठा है, उदास बैठा है। माँ कहती है खाना खा ले, खाना नहीं खा रहा, एक दिन दो दिन खाना नहीं खा रहा। माँ कहती है बता तो सही क्या हुआ। कहने लगा कि मुझे रानी से शादी करनी है, प्यार से बोलिए धन गुरु धन गुरु नानक। नौकरानी समझाने लगी कि ये हो नहीं सकता, वो महारानी है, राजे को पता चल गया हमें ख़त्म करवा देगा, ये बात मन में सोच भी मत, और ये बहुत बड़ा पाप है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर उसके बेटे के मन में जो बात आ गई सो आ गई। भूखा बैठा है, मरने की हालत हो गई, खाना नहीं खा रहा। आखिर में कहता है ठीक है मैं शादी नहीं कर सकता, एक बार रानी से बात तो कर सकता हूँ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, एक बार बात करवा दो रानी से। यहाँ पर एक बात दास फिर से खुल के बता दे। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के दसम ग्रंथ की वाणी में लिखा हुआ है स्पष्ट कि शरीर का संग ही केवल संग नहीं है, चार व्रत बज्जर को रहते हैं, चार बज्जर को रहते हैं। बज्जर को रहते उसे कहते हैं हजार पाप एक तरफ और एक पाप एक तरफ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चार बज्जर कुरहतों में एक कुरहत है पराय पुरुष या पराय स्त्री का संग करना। और गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहते हैं संग सिर्फ शरीर का नहीं होता, संग करने के कई ढंग हैं। मन में वासना रखकर किसी से बात करना वो भी संग है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आंख भर कर किसी को देखना वो भी संग है, ये मैं नहीं कह रहा, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज दसम ग्रंथ की वाणी में लिखते हैं। स्पर्श करना संग है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सात प्रकार के संग लिखे हैं, सात प्रकार के। अब ये कहता है कि मुझे बात करा दो, कम से कम बात तो करा दो रानी से। तो नौकरानी ने देखा कि मेरा बेटा मर रहा है, रानी के पास पहुंच गए, सारी बात बताई। रानी हैरान हुई, चुप कर गई, समझदार थी, ज्ञानी थी। कहने लगी राजा इस प्रकार तो मिलने देगा नहीं, मैं एक तरीका बताती हूँ तुम्हें, अपनी बेटी से जाकर वो कहो करने के लिए, राजा मुझे खुद भेजेगा उससे मिलने के लिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रानी ने समझाया अपने बेटे से, कहो भगवे कपड़े पहन ले, गले में मालाएं पहन ले, उसे पिनिया बनाकर दे दो, एक मटका भरकर। पिनिया होती है सात संगत जी, पंजाब में बनती है, देसी घी की, ड्राई फ्रूट पड़ा होता है, बहुत हैवी होती है, अगर सुबह दिन में आदमी एक खा ले सुबह तो शाम तक भूख नहीं लगती। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। के मटका भरकर पिनिया बनाकर दे दो कि वो जमीन में वहाँ गाड़ ले,
चौक में बैठ जाए आंख बंद करके, मटके के ऊपर ही बैठ जाए, जब रात हो कोई ना दिख रहा हो एक दो पिन्निया खा ले, राम राम करता जाए, कोई भी आए कुछ भी रखे, देखे नहीं, आंख खोले ही नहीं, बस पूरा दिन रात राम राम करता जाए। उससे कहो इस प्रकार करने के लिए मैं खुद आके उससे बात करूंगी। बिहार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब बेटा बात मान गया, भगवे कपड़े पहने, पिन्निया बनाई, चौंक में पेड़ के नीचे जमीन खोदी, पिन्निया दबा दी, मटके में खुद ऊपर बैठ गया, आंखें बंद कर ली, गले में माला करमंडल रखा है, राम राम करते जा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब लोग देख रहे हैं कि ये कौन महात्मा आया है, खाता कुछ भी नहीं, राम राम करता जा रहा है, ये बहुत पहुंचा हुआ महात्मा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उठता ही नहीं, चाहे कोई कुछ रख जाए, चाहे कोई उठा कर ले जाए, इसका ध्यान ही नहीं, ये तो महात्यागी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये आंखें बंद करके राम राम करता जा रहा है, लोग माथा टेक रहे हैं, ध्यान नहीं दे रहा, लाइन लग गई दर्शन करने वालों की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कि ऐसा महात्मा आया है, खाता कुछ नहीं, कितने दिन हो गए, और राम राम करता रहता है, ना किसी की तरफ देखता है, ना आंख खोलता है, ना बात करता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये दो पंक्तियां पढ़े फिर विचार आगे बढ़ाते। बाहो बाहो करे से जन सोने, प्रजा की लाइन लग गई दर्शन करने के लिए, पखंड कर रहा है, पखंड, राम नाम से प्यार नहीं है, पर फिर भी सारी प्रजा की लाइनें लग गई दर्शन करने के लिए, कमाल की बात है। वैसे साथ अब तो इतना घोर कलयुग हो गया, पखंड करने की भी जरूरत नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब तो चार लोग साथ में हो, मैं आपको सच्ची बात बताता हूँ, मैं और मेरे दोस्त एक पहाड़ पर चढ़ रहे थे, मुझे पहाड़ पर चढ़ने का बहुत शौक है, पहाड़ पर चढ़ रहे थे, मेरे मन में एक मजाक सूझा, लोग भी बहुत सारे पीछे से आ रहे थे, मैंने अपने मित्र को एक पत्थर पर बिठा दिया ज़बरदस्ती, मैंने कहा आँख मत खोलना, आँख बंद करके बैठ जा, मेरे हाथ में माला थी, मैंने उसके गले में डाल दी, और हम तीन चार लोग ऐसे करके खड़े हो गए हाथ जोड़ कर।
पहले तो एक दो लोग थोड़ा रुके चले गए, फिर एक दो आदमी आए माथा टेका, फिर हमसे पूछा महात्मा कौन है। एक घंटे में भीड़ लगनी शुरू हो गई वहाँ पर, माथा टेक के हर कोई जाता था, लोगों ने भेटा तक रखनी शुरू कर दी। सच्ची बात है, थोड़ा सा पखंड करो लोग पीछे लग जाते हैं, पर थोड़ा विचार कर लिया करो। गुरबाणी कहती है अकली साहेब सेवी है, अकली पाई है मान। ये अकल सिर्फ धंधे में लगाने के लिए नहीं दी है, इस अकल को लगाओ भगवान को पूजने के लिए। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जिसके आगे सर झुका रहे हो पहले देखो क्या वो इस लायक है कि हम उसके आगे सर झुकाएं। इसीलिए तो मन करता है कि धन गुरु नानक, हम एक श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी से जोड़ गए कि पखंडियों से बचा गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मोको तो भरोसो गुरु ग्रंथ महाराज पे, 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 मोको तो भरोसो गुरु पहुंचते पहुंचते राजे के कानों तक पहुंचती कि ऐसा महात्मा बैठा है, ना खाता है ना पीता है, उठता ही नहीं, चाहे लोग कुछ रख जाएं कुछ उठाकर ले जाएं उसे परवाह नहीं। त्यागी बैरागी महात्मा है, राम का सिमरन करते जाए। राजा हीरे जवाहरात के थाल भर कर ले गया, सैनिकों के साथ में माथा टेक गया। राजा ने हीरे जवाहरात उसके आगे रख दिए पर उसने देखा ही नहीं। घर से बोलिए धन गुरु नानक, वो क्या कर रहा है। राम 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 राम
आंखें नहीं खोली। काफी देर तक इंतजार करने के बाद राजा उठकर चला गया। जाकर रानी से कहता है कि महात्मा आया है, बहुत पहुंचा हुआ, जाकर उसके दर्शन करा। प्यार से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब महारानी मुस्कुरा पड़ी कि सारा काम तो मेरा क्या हुआ, राजे को पता नहीं। अब रानी अपने दासियों के साथ पहुंच गई थाल लेकर। सबके सामने उसने माथा टेका, दासियों को दूर खड़ा किया और कहने लगी, महात्मा आंखें खोल में आ गई, कर ले मुझसे जो बात करनी है। पर अब महात्मा आंखें नहीं खोल रहे, पखंड के लिए राम राम जप रहा है पर आंखें नहीं खोल रहा। रानी ने दूसरी बार कहा, आंखें खोल, समा हो रहा है, मुझे जाना है, क्यों मेरे सामने क्यों पाखंड कर रहा है। पर वो आंखें नहीं खोल रहा। अब तीसरी बार रानी ने धमकी दी, खोलता है आंखें या सबके सामने तेरा राज खोल दूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब उसने आंखें खोली नहीं, बंद आंखों से रानी के चरण पकड़ लिए और कहने लगी, माता तेरा बहुत बहुत धन्यवाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रानी हैरान है कि मुझे माता कह रहा है। कहने लगा, माता तुम्हें नहीं पता तुमने मुझे क्या दे दिया। जब से ये राम नाम का रटना शुरू मैंने किया है, इस राम नाम ने मेरी सारे अंदर की बुरी वासनाएं खत्म कर दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मुझे वो रस मिला है जो रस आज तक मुझे किसी चीज में नहीं मिला। अब तो ना मुझे धन चाहिए ना मुझे कुछ और चाहिए, बस राम नाम जपता रहूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। दिखावे के लिए जप रहा था सत्संग जी, दिखावे के लिए। यहाँ पर ये साखी खत्म करके बाबा महाराम सिंह जी समझाने लगे, जो पखंड के लिए जपते हैं दुनिया उन्हें भी पूछती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो दिखावे के लिए जपते हैं वो चाहते हैं कि दुनिया उनकी पूजा करे, तब भी दुनिया उनकी पूजा करती है। अगर कोई हृदय से सच्चाई से जप ले तो क्या पालेगा, जरा विचार करके देखो। पखंड के लिए नाम जपते हैं हम लोग, कई बार दिखावे के लिए नाम जपते हैं, गुटखा पकड़ के बैठते हैं, 100 लोग दिख रहे हैं, 10 लोग दिख रहे हैं। कभी अकेले में बैठकर देखो जब कोई नहीं देख रहा होता, क्योंकि जब कोई नहीं देख रहा होता तो वो एक जरूर देख रहा होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और जब अगर उसको उस समय अच्छे लग गए, सोने लग गए, तो क्या होगा। दिन को पर जब पूजन आई, एक पूजा वो है जो हम अपने मन से अपनी करवाते हैं, उसमें नुकसान ही नुकसान है। एक पूजा वो जो गुरु नानक अपने प्यार से खुद आपकी करवाता है, उसमें कोई नुकसान नहीं, प्रजा का भला ही भला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वाहो वाहो करे से जन सो, जा पूजन
आनंद सिंह जी महाराज एक स्थान से गुजर रहे, दो बीबियां दो लेडीज आपस में बातें करती हैं, खेतों में से गुजर रही कि बाबा आनंद सिंह जी की कमाई बहुत है, कमाई बहुत है, इनके दर्शन करके मन नहीं भरता, पर इनका रंग थोड़ा काला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रंग थोड़ा पक्का है, पक्का कहते हैं काले को, हल्का सा। बाबा आनंद सिंह जी का जो शरीर का रंग था थोड़ा सा काला था। बाबा आनंद सिंह जी के कानों में ये बात पड़ गई। बाबा आनंद सिंह जी उन दोनों के पास चले गए, कहने लगे बीबियों क्या कह रहे हैं। वो घबरा गए, कहने लगे बाबा जी भूल हो गई, मुँह से बात निकल गई। कहने लगे नहीं, हम सुनना चाहते हैं आपने क्या कहा। तो उन्हें कहना पड़ा, हम कह रहे थे कि आपके दर्शन करके मन नहीं भरता, पर आपका रंग थोड़ा सा काला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी के मन की अवस्था देखिए साथ से। कहने लगे पता है हमारा रंग काला क्यों है? मेरे गुनाहों की वजह से मेरा रंग काला पड़ गया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक श्वास भी जिसका सिमरन के बिना नहीं जाता, नींद क्या होती है उन्हें पता नहीं, नींद को जीत चुके हैं बाबा आनंद सिंह जी महाराज। एक बार जिसकी तरफ दृष्टि करके देख लें, जमदूत उसे हाथ नहीं लगा सकते, ये अवस्था। और मन कहाँ रखा है कि मेरे गुनाहों की वजह से मेरा रंग काला है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी का स्वरूप एक बार देख लो, सिमरन शुरू हो जाता है। बाबा आनंद सिंह जी का नाम ले लो, सिमरन शुरू हो जाता है। ये अवस्था कैसे कैसे हुई अवस्था? वाहगुरु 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 वाहगुरु।
दुनिया को चाहे सोना लगूं या ना लगूं, गुरु को जरूर लगूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि जो गुरु को सोना लग गया, जो हर का प्यारा सो सबना का प्यारा। और केती चख चख आवे जावे, ना जाने कितने करोड़ झक मार कर चले जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वही जीत के जाता है बाजी जो वाहिगुरु वाहिगुरु जपता है। ये बात मन में बसा कर जाओ। आलस छोड़ो, आलस छोड़ो, अमृत वेला संभालो। महापुरुषों के वचन, एक आदमी तीर्थों पे जाकर स्नान करता है, सारे तीर्थों पे जाकर दान पुण्य भी करता है, दुनिया के जितने अच्छे काम है सब करता है, नंगों के तन ढकता है, भूखों को भोजन खिलाता है, पर अमृत वेले नहीं उठता, किसी लेखे नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। नाम नहीं जपता अमृत वेले उठ के, किसी लेखे नहीं। और एक आदमी ये कुछ भी नहीं करता, ना तीर्थों पे स्नान करता है, ना दान करता है, ना भूखों को भोजन खिलाता है, अमृत वेले उठ के नाम जपता है, सारे तीर्थों का स्नान, सारे दान पुण्य, सारे अच्छे काम उसके लेखे में आ गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेला संभालो, आलस छोड़ो, नाम जपने की जहां बात आ जाए सारे काम छोड़कर नाम जपो। नित्यनेम संभालो, रह रह साहब जी का समय संभालो। अगर यहां पर नहीं आ सकते किसी वजह से, तबीयत खराब है, घर में उठ के नित्यनेम संभालो, पर संभालो तभी गुरु को सोने लगेंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु मेहर करे हमारे मन की अवस्था बदल जाए, आपकी भी और मेरी भी। गुरु मेहर करे हम सबको अमृत वेला, नाम दान स्नान बख्शे, दृढ़ता बख्शे, ताकि हम गुरु को सोने लग जाए। आओ पंक्तियां पढ़ के समाप्ति करें। बाहो बाहो करे से जन सोने, पर जा पूजन आए, पर जा पूजन।
पातशाही दसवीं कवियो वाच बेनती चौपाई हमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब करतारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब रन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना त्याओ जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है मर्ण काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा सरियस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखन हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बपत
अवतरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो कियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट के जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क कर तो कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा तांको कर पान अनुमान महा मूढ़ कछ भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पेन पेन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा अंत पयोराव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा अब बैठा समट प्यो संक्रिय फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो दुष्ट जिते उठवती उत पाता सजल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे जिनके दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे जिनके तुम संकट सब जो कल को एक बार ताके काल निकट नहीं है रक्षा हुई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहारो ताके ताप तनक मोहर और तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छह सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा पास ते ताए जिन नर नाम तिहारो कहा दुष्ट लोग तेरा खड़ग कीत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोग ते ले ओ बचाई खड़ग कीत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले राम कली मोहल्ला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया सहज से की मन वजिया बाधाया
ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਆਈਆਂ ਸਾਰਨਾ ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੁਪਾਰੇ ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਸਭਾਗੇ ਘਰ ਸਭਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ ਜਿ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਦੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਮਨ ਸੁਨੋ ਵਡ ਬਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ ਕਹਤੇ ਪਵੇ ਸਤਿਗੁਰ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜਿੰਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ
ਸ਼ਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖਿ ਉਜਲੇ ਖੇਤੀ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਕਰਾ
शिवजी सदा सहाय।
जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा Oh.
शिव जी सदा जय गुरु जी की।